रादौर में किसानों पर हुए लाठीचार्ज का मामला दिन ब दिन जोर पकड़ता जा रहा है। वहीं किसानों में भी इस बात को लेकर काफी रोष है। इसी के चलते कांग्रेस की सीएलपी लीडर किरण चौधरी धरना स्थल पर बैठे किसानों से मिलने और उनकी बात सुनने किसानों के बीच पहुंची और किसानों से बातचीत कर किरण चौधरी ने उन्हें आश्वासन दिलाया कि वह इस मामले में यमुनानगर के डीसी और एसपी से बात करेंगी और जल्द से जल्द उनके बंद वाहनों को छुड़वाया जाएगा। साथ ही उन पर दर्ज किए गए गलत मुकदमों के बारे में भी बात की जाएगी। रादौर पहुंचने पर किरण चौधरी का कांग्रेस कार्यकर्ताओं द्वारा जोरदार स्वागत किया गया। मीडिया से बात करते हुए किरण चौधरी ने भाजपा सरकार को घेरते हुए कहा कि सरकार ने किसानों की आवाज को दबाने का काम किया है, जबकि प्रजातंत्र में सभी को अपनी बात रखने का अधिकार है। किसान भाई हमारा अपनी आवाज उठाने के लिए जा रहा था, उसको रोका गया, उसके ऊपर लाठी बरसाई गई, उसके ऊपर पानी बरसाया गया, उसके ऊपर 307 के मुकदमे दायर करे गए। उसके जो ट्रैक्टर हैं वो उठा के जो है 13 दिन से जो है थाने के अंदर बंद कर रखे हैं और किसान जो है केवल अपनी आवाज उठाने के लिए जा रहा था। तो प्रजातंत्र के अंदर अधिकार है कि आवाज उठाएं और ये झूठी बातें कहते हैं कि 2022 तक जो है हम किसान की आमदनी दुगनी करेंगे। असलियत क्या है, किसान जो है सड़कों के ऊपर फिर रहे हैं। आज उनको उनका मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है उसकी नहीं मिल रही है। आज उनको पानी पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल रहा, बिजली के बिल इतने जबरदस्त आ रहे हैं, डीजल पेट्रोल जो है उसमें वैट इतना जबरदस्त बढ़ा दिया है।